हे दोस्तों, आप कैसे हैं? लाइक सब्सक्राइब कर दीजिए एलपी टेक्निकल गेमिंग चैनल को और उस घंटे को बराबर में घंटे को बजा दीजिए हमारी नई नोटिफिकेशन के लिए। तो दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं स्लीपिंग डॉग्स गेम के बारे में। ऑब्वियसली दोस्तों, अब वो एंड्रॉइड के लिए नहीं बना, लेकिन एक एमुलेटर में हम उसे खेल सकते हैं। तो बिना वक्त जाया किए हम स्टार्ट करते हैं, और स्टार्ट करने से पहले आप वीडियो को स्किप मत करिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक कर दीजिए हमारे चैनल को। तो चलिए दोस्तों, चलते हैं। आपको एक ऐप देखना है, लेना है क्लाउड गेमिंग। ये आपके प्ले स्टोर में अवेलेबल है, मैं दिखा देता हूँ आपको। आपको यहाँ पे सर्च करना है GLOUD क्लाउड गेम्स GAME और सर्च कर देना दोस्तों। सर्च करते सबसे पहले देखिए ये ग्रीन रंग का ये है, आपको इसे इंस्टॉल करना है। ये सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे चाहिए, मैं कर रखा ये 35-36 MB का, इसे कर लीजिए। और इसे हम ओपन करने जा रहे हैं। सॉरी चाहिए दोस्तों, एक मिनट। अब हम इसे ओपन करने जा रहे हैं। ओपन कर देते हैं हम इसको। और देखिए दोस्तों, ये थोड़ी 1 से 2-5 सेकेंड तक ऐसे ही रहेगा। ये देखिए आ गया मेरे वाले में। ये नेट पे निर्भर करता आपका, अगर 1 से 150 तक अगर kbps स्पीड है तो उसमें भी ये वर्क कर जाएगा। तो देखिए, आपको सिंगिंग करना है, सिंगिंग करना शुरू स्टार्टिंग में या गेस्ट करना। आप गेस्ट पे दबा दीजिए और दबाने के बाद आप यहाँ पे आ गए हैं। आपको यहाँ पे सर्च का ऑप्शन भी दिखाई दे रहा होगा। देखिए दोस्तों, ये सर्च का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। आप इसे ओके चला देते हैं। फिर से लोडिंग मांग रहा है, तो 1 मिनट। और यहाँ पे हमने सर्च करना है SL स्लीपिंग डॉग। देखिए आ गया 3रे नंबर पे, ऊपर से पहली लाइन में 3रे नंबर पे लास्ट में देखिए आ गया है। हम इसे ओके कर देते हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे स्टार्ट गेम का ऑप्शन आ गया है। हमें इसे बाय करना होगा, फ्री में कहीं पे भी खेल सकते हैं। आप गोल्ड को कर सकते हैं या फिर कॉइन को। अभी मैंने इसको कर नहीं रहा हूँ। आपके पास अगर एक कॉइन नहीं होंगे तो एक बार आप बैक करके यहाँ से बैक आके माई एरो, इसमें एरो में जाके दूसरा नंबर का गेम दिख रहा है आपको नीचे से, हमें इस पे करना है। देखिए लोडिंग हो रही है। और अब माई निंजा पे करना है। और देखिए सारे फोटो आने के बाद गेट सोल पे लिख रखा है। ये गेट सोल करके देखिए हम रोज भी लिखा है, जो बीच रहा है 90 लिखा हुआ है। आपको ये रोज एक दिन में एक फ्री मिलेगा। तो अब इसे कर देते हैं। तो जैसे लकी ड्रा की तरह है। ओके दोस्तों, आपका लक निर्भर करता है इस पे। तो हमें पीछे आते हैं और एक बार और पीछे और पीछे और पीछे, फिर आपको होम पे जाना है। होम पे आप ये टास्क देख रहे होंगे, टास्क पे करके यहाँ पे आप गेट रिवॉर्ड तीनों पे 1-1, 2-2 मिल जाएंगे। वहाँ से आप इनसे पैसे ले सकते हैं, रोज ऐसे मिलेंगे। और वो भी लकी पैसे जैसा वो भी रोज मिलेगा। तो आई होप दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई। वीडियो सब्सक्राइब करना ना भूले, प्लीज़ प्लीज़ दोस्तों, फिर कह रहा हूँ वीडियो सब्सक्राइब कर दे। ओके दोस्तों बाय, और लाइक भी कर देना। ओके दोस्तों बाय, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक जय हिंद, गुड बाय।